Hey guys, good evening. Welcome back to my new vlog. आज शनिवार तो सब ड्यूटी सरी गलानी ऑफिस रे अछि मु देखि पारथिबे तो सब सरी गलानी बट घर को जाइनो आज एटिका खाइ देबो बोली भाबिछु सेटा नान जा ऑर्डर कराइ छी बट ए जाई आसिनी आधा घंटा हेलानी सेटा केते आडे आसीबो कि जणा नै तो ऑर्डर कराइ छी ताई कथा होतंती ठीक जल्दी आनले बोलथिबो तांके ऑर्डर करछंती केते केते आछे हां ये होछंती हमर सिस्टर एडी गोटे मैडम बसथिले तांके पढे लेनी एबे नवा रे आछंती ठीक वेलकम कर दियो एटी हमें वेट करछु से नान जा केते आछबो केते बळे खाइबे आसिले केते रे खाइबो हम बा तो सब भकरे बोली पकोचे एटा हमर बहना कछंती सलमान खान ठीक है कर देबा ना हमर ऑडियंस डायलॉग रे कोन ना बे मूड नाही तागर मूड नाही का किछ कहबा को ठीक है सिखे दो ना ना से गबरा तो आसिला परा होय तो गाइस पड़ा छिला हमर नान नाय जीवो नाय मैडम ना मगे देले पड़े आसीबा सिकी टमाटर निया चले चलो मैं सिखाई दे मारो खाइबा तुम चार फल गाड़ी में या गए संती का फरक पड़ा है साइकिल खाइबो पड़े नहीं के भूख लग जाला ना चलो बेटी खा दो खाना खाएगी खाइबा सब बाप को लग जाए भैया सलमान खान ने दाती ने ऐसे क्या विराट कोहली की फाड़ होती है कल टाइम पर हो रहा था जे कोड़ा सत्य डाल कर दिला हमर खाद्य का रे खाइबा चारटा नान तो हमर सलमान खान ओटा बिरयानी को कितने होले खाइ ना चुंगा को खातो बेगी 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 लाइट ऑन अरे तू अमुष विषय समस्त यूट्यूब कोइ दउ रे केंति जानी के आसीबे लेट तो ओपन करछंते हां ये नहीं वाह स्वागत गाइस नान बहुत दिन पर खाइबा मिलुची ओके बनाए दे ओके बा आने बॉक्स राहुल बेस्ट पर अपन येड्रा चिरोडा ब्रंगन कटे कटे जाती थी ठीक है पंजाब विषय होगा की तरकारी मेरा की पनीर है नियो आहा का पड़वा कौन का अनियो गाइस पनीर तरकारी बाबा मस्त वाजना तो चांगनी दादा निनो पण मदत केला नाही गरम की ता सांग संजय का परवला तुई कोइला कि नहीं के चारटा तीनटा कहलु ना मैं चारटा मगे एटा चट्टा हाय बेसी परेगा देखा जाउची लाज लागुची कि ऑर्डर करलो मिसी के हला चार जण ऑर्डर कर दो चार जण चाटा नाम खाइ सात को प्लेट को कोइ दिबो जल्दी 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 मैं खाना तो नहीं तो खाओ लागी काई बचन देले अरे बड़ो कर दो चाटा तो थिनु बड़ो कर खाइ देबा ओ गुटु कड़ा बड़ो किस कर छ एटा सेंदी का थिबो एमदी बात हो हाय की तो गाइस खाइ दब आगे वीडियो अबे बनाबो नै के बने नै खाइला पर वीडियो बना हबो दे दे अबे बड़े बने तरकारी
केमती लागुच है ना एनी आहे ना फर्स्ट टाइम तीन जीत गया तू तो खाए नुगा आगे खा तापर क बोलो ना खाइबे नहीं और चलो गाइस समस्त मोर सरी गला हमर अछि मते तरकारी अंतला ना तो भानर मागी देले गाइस खाइबाटा सरी गला तो अब समस्त बाहर लोग घर को जीवा को तो आज बहुत लेट हो गलाने जल्दी जीवार अछि घर को एटी ट्रेन पड़ी जाइए तो रही पड़ा ता भाई दिया जाती कौन अजी गले बोधे गाइस फाइनली घर को पहुँची गली तो भलीबल खेलिया आसछंती देखि जिवा नीलू 200 टका सना हजार दिया 200 टका सना हजार इच मेनू हैरान है एतन इनकी डिबेट की थी इच मेनू डब्बू ही तेतन निको डब्बू मन बहुत 200 टका अरे मोय तो हिंदी रे कहू बरा हिंदी रे को कांदे नहीं हिंदोड़ा संग सहित नो लखो अबे सन्ध्या हो गला आ भलीबल मैच तो सरीगला तांके दुईटा जितले आम गोटे जितलु आबे जस्ट पानी गाधे के आसचे सकाट गाधे नथिले सेंती डोटी पड़े थिले बेटिके पर खाइबी तापर देखि जा बाजा मारिवाडा आना माना बाजा दिया माने दादा हां बताइलो मैं गाइस मोटो बड़ो भाई के टीचर पाइले तो सेटा पे मिठा दो छुंदे ना मानो बाहर आई माछ फोटो नहीं नहीं हाफी दिया जन्मदिन एले नाली सरीगला मिठा बांडियाटा भाईंकर तो मुझे एटा मोर मोबाइल एटा भाईना कर तो तांको मोबाइल शूट करुच्छे जिते बेले मिठा देवाक आसते भाई के तो बापा माँ के तो बहुत खुशी थे बट बापा के नहांती थिले केते खुशी होता टे भावतु आम बापा के बड़ तो जिते बड़े देवाक आसते तो तांके बहुत खुशी थे आम बापा माँ के तांके भी भावुंट कि मु भी गोटे माने मते भी गोटे चाकरी मिलू बोली बट मते इंटरेस्ट ना चाकरी गाइस कौन करवा मते तो मिलूनी भाग्य थिले मिले सेटा तो देखा आग कौन हो सबू बापा माँ इच्छा थाए से पाठ पढ़ी कौन गोटे चाकरी करू बोली बट मुझे जाए किसी करनी बट आग को कौन हो गोटे करी वेट करवा से समय को देखा जा आग को कौन हो सेठी भाई आउ
ସାନ ବାପାଙ୍କ ଘରେ ନାନୀ କେ ବି ପାଇଲେ ବଟ୍ ତାଙ୍କର ପୋଷ୍ଟିଂ କୋରାପୁଟରେ ଆଉ ଭାଇଙ୍କର କେନ୍ଦ୍ରାପଡ଼ା। ଆଜି ଘରେ ପାଣ୍ଡା ନାଇକା ତ ସେଟା ପାଇଁ ଦେଖିପାରୁଥିବେ ଖାଲି ହେଇଯାଇଛି। ତ ମୁଁ ଭାବୁଛି ଗାଁକୁ ଯିବି ବୋଲି ବଟ୍ ଅନ୍ଧାର ବି ହେଇଗଲାଣି 8ଟା ହେଇଛି ଗଲେ ବି ହବ। ତ ଯିବି ବାହାରୁଛି ଯେ କିଛି ଆଇଡ଼ିଆ ଆସୁନି ଯିବି କି ନାହିଁ ଦୁଇଟା ମାଇଣ୍ଡ ହେଇଯାଉଛି। ସବୁ ଡ୍ରେସ୍ ପ୍ୟାଣ୍ଟ ପିନ୍ଧିଲି କିନ୍ତୁ ବାହାରିବାକୁ ଜାଣୁନି କେମିତି ବାହାରିବି। ମଇଁଷି ପର୍ବ ପାଇଁ ଆଜିକାଲି ବଜା ମରା ହଉଛି ତ ମାରିବା ପାଇଁ ଏବେ କେରପୁଛନ୍ତି। ମାରେ ମଇ ମାରେ ମାମା अरे के गिरे अंगे कौन ना फ्लैश ऑन करूची खाली। गाइस फाइनली पहुंची गलो गांव को आसबी ना बोल भाबथिले बाट पड़ा आसले नहीं रे बोल रहा देखा जाथियो तो ए घरे भी जाइनी गाड़ी रखी पड़ा आसले पड़े कौन रे हाय गाइस ए लुचि लुचि पड़ा आछे परसियाटा खजु देथिला तमरा साड़ी ये के खजिवा के लवली सामल परा ये चमगार नोरा नोरा सिंगपुर नोरा एबे टाइम हेछि 9:45 50 9:50 हे गलानी तो देखुछु एडे सॉन्ग्स वीडियो को एंड करबा एतिकिरो तो वीडियो को लाइक कमेंट शेयर चैनल नुआ तो सब्सक्राइब करंतु पुणी देखा नेक्स्ट ब्लॉग रे बाय बाय गुड नाइट थैंक्स फॉर वाचिंग।